बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज रात 23 नवंबर हफ्ते के रोज़ मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा, कौन कौन से इलाकों में आने वाले दिनों के दौरान स्मॉग और सर्दी की शिद्दत में इजाफे का इम्कान, बारिशें कब होंगी, बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले 10 से 15 रोज़ के दौरान ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द रहने का इम्कान है। किसी भी इलाके में खातिर खवा बारिश का इम्कान मौजूद नहीं। बारिशों के सिलसिले मगरबी हदूद तक ही सिर्फ महदूद रहेंगे। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों, शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान और दीगर इलाकों में आने वाले 8 से 10 रोज़ तक सिर्फ बादल देखे जाएंगे। एक मरतबा फिर नए बादल आने का इम्कान है। चंद रोज़ तक सूरज दोपहर के औकात में ज़बरदस्त किरणें दिखाएगा। सुबह और शाम रात के औकात में धुंध और स्मॉग यानी बाज़ इलाकों में होगी, लेकिन दोपहर के औकात में यह सूरज तखलीक देखने को मिलेगी। तफसीलात के मुताबिक आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क रहने के अलावा दोपहर के दौरान ओकाड़ा, कसूरा, सियालकोट, बुकटाराम, झंग, नारवल, शेखापुर, साहिवाल, फैसलाबाद, बहावलपुर, मुल्तान, खानेवाल, खानपुर, रहीम यार खान, देर गाजी खान और उसके दीगर इलाकों में सुबह रात के औकात में स्मॉग और धुंध छा रहने का इम्कान है। सिंध और बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। अलबत्ता कश्मीर, लालकाना, सखर और दीगर इलाकों में सुबह के औकात में धुंध पड़ने का इम्कान। ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क और सुबह और रात के औकात में धुंध छाए रहने का इम्कान है। अपने इलाके के मौसम से बाखबर रहने के लिए शेयर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।